ये सिर्फ कंक्रीट नहीं बल्कि हमारे ख्वाबों के घर की असल बुनियाद है। आज हम फाउंडेशन में कंक्रीट डाल रहे हैं, जहां स्टील स्पेसर्स और मजबूत तैयारी एक साथ मिलकर एक ऐसा ढांचा बनाते हैं जो आने वाले बरसों तक इस घर को मजबूती से संभालेगा। हर मजबूत घर की कहानी एक मजबूत बुनियाद से ही शुरू होती है। अल्हम्दुलिल्लाह बुनियाद की कंक्रीटिंग मुकम्मल हो गई। अगली वीडियो में हम इस बुनियाद पर अगला तमीरी मरहला शुरू करेंगे, इसलिए हमारे साथ ज़रूर जुड़े रहिए।